नमस्कार। घरेलू उपचार में आपका स्वागत है। कहीं भी रहें, खुशहाल रहें। दोस्तों, समझदारी एक बहुत बड़ी चीज़ है और समझदार लोग कभी किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करते, क्योंकि वो आगे की बात को समझ रहे हैं कि लड़ाई झगड़ा मार पीट से कोई मिठास नहीं निकलता है। तो दोस्तों, समझदारी रखना ज़रूरी है और ऐसा समझदारी रखें को जीवन हमेशा सुखी बना रहे। सोचिए मैं क्या कह रहा हूँ। तो दोस्तों, आप लोग तो खुद ही समझदार हैं, हमें इतना बताने की कोई आवश्यकता नहीं। तो साथियों, आज हम इस वीडियो में खांसी के लिए एक जोरदार घरेलू उपाय दे रहा हूँ, जिसके करने से शीघ्र ही खांसी गायब हो जाती है। लेकिन दोस्तों, ध्यान रहे, यह सूखी खांसी के उपचार नहीं है। ये बलगम खांसी वाली, तौर खांसी वाली, यानी सूखा खांसी छोड़ के सभी प्रकार के खांसियों के लिए अति उत्तम नुस्खा है। तो साथियों, जो इसमें सामान है वह सबको मैं एक एक करके बाद में दिखाऊंगा। पहले इसका जो है उपचार का नियम सुन लें। तो दोस्तों, भुने हुए चने को काली मिर्च के साथ खाने से खांसी बहुत जल्दी गायब हो जाती है। दोस्तों, चना से सभी लोग परिचित हैं। काली मिर्च जो कि एक मसाले की आइटम है, उसको काली मिर्च भी बोलते हैं, मिर्च भी बोलते हैं, कितना लोग मरीच बोलते हैं। किराने स्टोर में मिल जाता है। और भुना हुआ चना या तो आप भुनवा लीजिए या भुना हुआ भी आजकल मिल रहा है। दूसरा नुस्खा है तुलसी के पत्ते और काली मिर्च और अदरक की चाय बनाकर पीने से भी खांसी शीघ्र समाप्त हो जाती है। तो दोस्तों, तुलसी के पत्ते से, पौधे से सभी लोग परिचित हैं। काली मिर्च मैं पहले बता ही दिया हूँ। अदरक जो है सब्जियों का दुकान पर मिल जाता है, वो भी आपको मैं लास्ट में दिखाऊंगा। तीसरा, बतासे में काली मिर्च या तो पाउडर बना लीजिए या ऐसा ही जो है साबुत डालकर चबाने से भी खांसी बहुत जल्दी दूर भाग जाती है। तो दोस्तों, ये रही आपका जो है 3 घरेलू नुस्खा। अब चलें हम आपको एक एक जो है सामान दिखा दूं। दोस्तों देखिए, ये भुना हुआ चना है, ये भुना हुआ भी मिल जाता है। अगर आप चाहें तो इसे भुनवा भी सकते हैं। तो दोस्तों, ये रही अदरक। यह जो है सब्जी मंडी में सब्जियों की दुकान पर मिल जाती है। और दोस्तों, यह रही बतासा। यह एक मिठाई है। यह जो है कहीं कहीं किराने स्टोर में भी मिलती है, लेकिन हमारे यहाँ मिठाई के दुकान पर मिलती है। तो जहाँ जैसी वातावरण है उस हिसाब से यह मिल जाता है। तो ये रही बतासा। तो दोस्तों, काली मिर्च सभी जानते हैं, तुलसी के पत्ते सभी जानते हैं, दिखाने की कोई आवश्यकता नहीं। तो दोस्तों, ये रही खांसी की घरेलू आसान
सहज नुस्खा आप इसे करके खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। हम इसी तरह आगे भी आपको वीडियो देता रहूँगा और आप घर बैठे लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।